आपको मैंने बता दिया कि बाइक को ना तीसरे गियर पे रखना है, तीसरे गियर पे हाफ रेस देनी है और चाबी को ऑन ऑफ करना है। आपके बुलेट के पटाखे बजेंगे बढ़िया। करके दिखाता हूँ अभी आपको। तो ना लगातार मैं 21 पटाखे मार देता हूँ लगातार। अभी आपको मार के दिखाता हूँ। ये देखो पटाखे, देखोगे पटाखे देखो। बुलेट के ना पटाखे बहुत कुत्ते हो गए यार।